हेलो दोस्तों, अगर आपकी वॉशिंग मशीन का पानी बंद नहीं हो रहा है तो आप देखेंगे कि ये जो डंबल होता है जो पानी को रोकता है, इसमें क्या होता है कि कचरा जम जाता है या फिर स्प्रिंग जो होती है वो टूट जाती है। अगर ऐसा हो रहा है तो आपको स्प्रिंग को थोड़ा फैला ले। अगर स्प्रिंग फैलाने से भी काम नहीं हो रहा है तो ये देखेंगे ये जो इसका किनारा होता है ये टाइट हो जाता है, जिसके कारण ये उसमें प्लास्टिक में चिपक नहीं पाता है और पानी की लीकेज की समस्या वो बनी रहती है। तो आप डंबल को चेंज कर देंगे या फिर थोड़ा सा साफ करके इसे गर्म पानी में तो लगा देंगे तो आपका पानी जो है वो बंद जाएगा। सो गाइस, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। सब्सक्राइब करोगे तब भी आपका कुछ नहीं जाएगा, लाइक करोगे तब भी आपका कुछ नहीं जाएगा, लेकिन आप सपोर्ट तो कर सकते हैं।